and members of Academic Affairs Committee. Hello. I also welcome you with equal warmth and good morning to everyone. So we are starting our program, and the first thing to do is offer our prayers and gratitude to Master Ashwin, okay, by lighting the lamp. So we are prajwalan karne ke liye hum chahenge ki hamara koi bhi ek naya chhatra बच्चा नया फर्स्ट ईयर में जिसने एडमिशन लिया है वो आना चाहता है, ये मौका मिल रहा है, प्लीज आइए. गुड गुड बेटा, एक रिस्पेक्ट होती है जब हम जोर जलाते हैं कि हम ये पहुंच सभी बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए मां सरस्वती से प्रार्थना करता हूँ, उनका आगे की जर्नी बहुत शुभ रहे. A world with new dimensions that would lead you to new paths. No matter how much you are filled with the zeal to enter this world, still some apprehension would be hidden in a corner of your mind. Apprehension about the new environment, new classmates, seniors, friends, teachers, new courses, this college, and a lot more. So here we are, committed to providing you with all the guidance and support needed by you in facing and overcoming the academic, social and psychological challenges. Let us begin our day with auspicious prayers being offered to invoke the blessings of Ma Saraswati, who surely would guide us to the path of knowledge and salvation. I request our talented students of Anhat, the Music Society, to come on stage and recite the Vandana.
इस ओरिएंटेशन प्रोग्राम को करने का हमारा मुख्य उद्देश्य है आप सबको इस कॉलेज की एकेडमिक, एक्स्ट्रा करिकुलर एंड को करिकुलर अपॉर्चुनिटी से अवगत कराना और साथ ही आपको कॉलेज के नियमों के बारे में बताना। अब हम एक प्रेजेंटेशन स्टार्ट कर रहे हैं, सो आई जस्ट गिव यू ऑल एन इंट्रोडक्शन ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ अ कॉलेज थ्रू दिस प्रेजेंटेशन। Keshav Mahavidyalaya was established in 1994 and is a constituent college of the University of Delhi. Our motto is Rite Gyanan Mukti, which means without knowledge there is no salvation. All the information about the college and upcoming events can be found on the website www.keshav.du.ac.in. Our college celebrated its 25 years in 2019. Keshav Mahavidyalaya is NAC accredited A grade college, which testifies the quality of academic and overall development of the institution. Our vision is to be a premier institute that nurtures creativity among students and instills moral values along with quality education to enable them to take on real life challenges with confidence. ये हमारे कॉलेज के मिशन्स हैं, ये सब आपके सामने इस स्लाइड पर हैं। The missions are to inculcate positivity in attitude, the second mission is to nurture creativity and problem solving skills, to sensitize students towards gender issues and respect for all human beings, to give impetus to women empowerment, to bring about awareness related to ecological enrichment and environmental factors, to encourage students to have vision, to have courage to initiate and manage the change, to help in recognizing the challenges of the competitive world and learn to adapt, and to create a clean and conducive atmosphere for the promotion of education. Our college is one of the top off-campus colleges of University of Delhi. All our classrooms are ICT enabled. We have fully equipped and dedicated labs for various departments to provide hands-on training to the students. Almost her department ki ek dedicated lab hai, as you can see. The college has a very well-stocked library with internet facility to help students in academic as well as research work. Our college is Wi-Fi enabled, which allows easy access and sharing of knowledge among faculty and students. We have an auditorium with a seating capacity of 800 and best acoustics, in which you all are sitting right now.
Besides this, we also have an amphitheater, a seminar hall, huge playgrounds and basketball courts, a gymnasium. Those are for holistic development of students. We also have a very spacious canteen that caters to provide hygienic food to staff and students at reasonable prices. We take good care of the quality of food provided in the canteen. The college has a girls' hostel also that has a capacity to accommodate 78 girls on twin sharing basis. That means in one room there are two students. This is our respected principal ma'am, Professor Madhupudi, whom I would like to invite on stage to address our first year students. Once again, good morning everyone. Can I hear your good morning? Yes. Good morning, ma'am. Josh nahi dikha. Good morning, ma'am. Abhi bhi nahi dikha. Good morning, ma'am. Yes. कैसा लग रहा केशव महाविद्यालय में आके? अच्छा अच्छा, यहाँ पे वो बच्चे ईमानदारी से बता दें जिन्होंने अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई कर रखा है, संख्या कम है, देख के खुशी हुई है। अब जो भी आपके रीजंस हैं यहाँ से दूसरे कॉलेज में जाने के लिए, सब्जेक्ट है या घर से दूरी है या आपको एक अच्छा कॉलेज मिल रहा है, हमारी ब्लेसिंग्स दुआएं आपके साथ हैं कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। लेकिन जो बच्चे केशव महाविद्यालय में रहना चाहते हैं और यहाँ पे जो भी सब्जेक्ट मिला है उसके साथ दे आर हैप्पी, वो कुछ चीज़ों के बारे में जान लें ताकि आपका और हमारा रिश्ता एक प्यार भरा रहे। हम नहीं चाहेंगे कि हम अपने बच्चों को किसी भी वजह से डांट लगाएं, लेकिन बड़े हैं, डांटने का हक है, ठीक है ना? यस। तो कोई गलती करोगे तो पूरी एक प्रॉक्टोरियल टीम है जो आपके डिसिप्लिन को देखती है, तो आप अगर पकड़ में आ गए फिर आपकी खैर नहीं है, इस बात का ध्यान रख लेना। आपको डरा नहीं रहे हैं लेकिन आपको बता रहे हैं कि आपकी हरकतें कहीं पे भी आप करोगे हमारे कानों तक पहुंच जाएंगी, फिर चाहे वो सीसीटीवी के माध्यम से हो, चाहे आपके साथी बता दे, बट इट विल रीच टू अस। एंड केशव महाविद्यालय इज नोन फॉर इट्स डिसिप्लिन, इट्स नोन फॉर मेनी अदर थिंग्स। सबसे पहले जो भी किसी से पूछो, केशव महाविद्यालय में एडमिशन मिला है, वहां पे तो बिल्कुल स्कूल जैसा एनवायरमेंट है एंड आई एम प्राउड अबाउट इट। बिकॉज जब तक आप लाइफ में एक डिसिप्लिन, एक अनुशासन में नहीं रहते हैं, आप तरक्की की राह पे नहीं चल सकते हैं, ये हमारी सोच है। मेरे सारे स्टाफ मेंबर्स, सारे सह कर्मचारी, चाहे वो टीचिंग स्टाफ से हो चाहे वो नॉन टीचिंग स्टाफ से हो, सबके दिलों में बच्चों के लिए बहुत प्रेम है। इतना प्रेम है कि अगर मैं कहूँ ना कि इसको पनिश करना, इसने ये हरकत करी है, तो वो बोलेंगे मैडम एक मौका और दे दो, शायद बच्चा सुधर जाए। तो आई एम प्राउड ऑफ ऑल माई कलीग्स हु आर सिटिंग हियर। लेकिन अगर कोई सीधे मेरे हाथ लग गया तो वो फिर अच्छा खासा उसको जिंदगी भर का लेसन मिल जाएगा, इस बात का ध्यान रखना। ये कॉलेज आपका है, ये कॉलेज आपके एक घर जैसा है। इस कॉलेज में आज फोटोज में जो भी बताया गया है, अभी जब ये नया बना था 2006 में ये बिल्डिंग बनी थी, तो इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट कॉलेजेस। और आज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम इसमें कई जगह मरम्मत की जरूरत है, कई जगह अपग्रेडेशन की जरूरत है, तो हम ये कहेंगे अपने घर की तरह इस घर की कमजोरियों को अपने अंदर दबा के रखिए, बाहर उजागर मत करिए और मिलके हमारा साथ दीजिए ताकि हम इसको ठीक करा सकें और आगे बढ़ सकें। कोविड के टाइम पे 2 साल कॉलेज बंद रहे हैं, काफी इंफ्रास्ट्रक्चर को लॉस हुआ है, मतलब खराब हुआ है। इवन जो हमारे पास डेस्कटॉप सिस्टम्स थे उन पे मॉइस्चर आ गया, तो कुछ डेस्कटॉप सिस्टम तो बिल्कुल चले ही नहीं है, तो दैट इज अ काइंड ऑफ लॉस। प्लस कुछ सैलरीज इश्यूज, कुछ मेंटेनेंस इश्यूज, इनके साथ हम लोग जूझ के भी हमारी पूरी कोशिश है कि हम आपके पास जितना बेस्ट हो सकता है उतना करें। अब सब घर में सारे फैमिलीज या पेरेंट्स वो इक्वल नहीं होते हैं, कोई ज्यादा कमाता है कोई कम कमाता है, लेकिन फिर भी अपने बच्चों को बेस्ट से बेस्ट चीज देता है, खुद नहीं भी लेगा
लेकिन बच्चों के लिए केयर करेगा। तो आप सब बच्चे मेरे सारे स्टाफ मेंबर्स के लिए और मेरे पर्सनल मेरे लिए भी उतने ही प्यारे हो, बिकॉज आपके अंदर मुझे अपने बच्चे दिखते हैं। लेकिन इस प्यार का कभी गलत फायदा मत उठाना, इंफ्रास्ट्रक्चर में खराब नहीं करना। मैं आज आई वॉज कमिंग टू कॉलेज, तो गेट नंबर 3 पे मैं क्या देखती हूँ, बाहर एक पॉलिटिकल पार्टी के बच्चों ने पोस्टर लगा रखा। कानून है नॉट टू डिफेस द प्रॉपर्टी, उसकी वीडियो बन चुकी है, उस पर क्या एक्शन होगा वो मैं अभी आपको नहीं बता सकती हूँ, लेकिन मैं आपको बताना मानती हूँ कि इस तरीके की कोई भी कार्य मत करें जो कॉलेज की किसी भी प्रॉपर्टी को नुकसान दे रहा है। बच्चे सीढ़ी चढ़ते हैं, फर्स्ट फ्लोर है, सेकंड फ्लोर भी है, और सीढ़ियों पे बैठ जाते हैं। तो ये एक मेरी अपनी तरफ से बच्चों को वो है कि बेटा सीढ़ी पे मत बैठो। शुरू शुरू जब मैं इस कॉलेज की प्रिंसिपल बनी थी तो समझाने के लिए नहीं, जब प्यार से माने तो फाइन भी करा। उसके बाद मेरे को लगा फाइन करने की जरूरत नहीं है, आप लोग 18 साल के हो चुके हो, हर चीज में एक अडल्ट हो, तो आपकी अपनी समझ भी आनी चाहिए। सीढ़ी पे हर एक के जूते चप्पल चलते हैं ना, यस और नो? और वो जूते चप्पल मिट्टी के रास्ते से, उस जमीन के रास्ते से, सड़कों से, जहां पे हमारे देश के किसी भी नागरिक ने थूका है, ठीक है, या किसी कुत्ते बिल्ली का सुसु पॉटी लगा हुआ है वहां पे, उससे भी चप्पल जाती है, आपकी जूते जाते हैं, इसमें हंसने की बात नहीं है। और वही इन्हीं सीढ़ियों से चढ़ रहे हैं बच्चे, सफाई हर एक एक मिनट में नहीं हो रही है, तो आप क्या करते हैं, आप उसी पे बैठे हो सीढ़ी पे। सीढ़ी पे जब आप बैठे हो तो आपकी जो पैंट या शर्ट या सूट कुछ भी आपने डाला हुआ है वहां पे, वो जर्म्स आ चुके हैं, और जाने अनजाने हमारे हाथ हमारे कपड़ों को लगते हैं। उसकी वजह से अगर हाथ भी आपके हो गए, आप हर टाइम तो खाना खाने से पहले नहीं हाथ धोते ना, तो मुंह में आपका कुछ भी चला गया, वो जर्म्स आपके अंदर जाएंगे तो आप बीमार होंगे। तो आपकी सेहत के बारे में ध्यान रखते हुए हम ये चाहेंगे कि बच्चे सीढ़ी पे ना बैठे। कॉलेज में एक लिफ्ट भी है, अब 2006 का कॉलेज बना हुआ, आज 22 हो गया है, इतने सालों बाद उसकी भी मेंटेनेंस की जरूरत है, और मेंटेनेंस होती है, लेकिन कुछ बच्चे शैतानी करके कभी उसकी लाइट तोड़ देते हैं, कभी उसका प्लग को कर दिया, कभी कहीं पे बैठ गए हैं। तो प्लीज इन चीजों से सावधान रहिए। मैं बहुत खुश हूँ कि आज काफी सारे पेरेंट्स यहाँ पे आए हैं, वो जब इन बातों को कहें सुनेंगे तो घर जाके अपने बच्चों को इतना जरूर कहेंगे कि बेटे आपकी कॉलेज की प्रिंसिपल ने जो कहा वो गलत नहीं था, वो आपके भले के लिए है। अब आपने इन बातों को समझ के हमारा कितना प्यार लेना है या हमारी डांट लेनी है, ये आपके ऊपर है। ये तो एक जनरल हुआ, जस्ट एज अ मदर कह लो या कुछ भी कह लो, हमारा मन करा हम आप लोगों को समझा दें। नाउ देयर आर मेनी पॉइंट्स जो मैं लिख के लाई थी कि मैं एक एक करके आपको थोड़ा सा ब्रीफ करूंगी। डिसिप्लिन ऑन टॉप प्रायोरिटी, देन आप लोग अब कल से कॉलेज में आएंगे, आपके अभी आईडी कार्ड्स नहीं बने हैं, जब तक आपके आईडी कार्ड्स बन के नहीं आ जाते हैं तब तक आप अपनी फीस स्लिप की कॉपी अपने बैग में रख लो, ताकि गेट पे कोई भी पूछे तो आप उसको दिखा सकते हो। अगर फीस स्लिप कॉपी नहीं है तो एटलीस्ट आपके मोबाइल पे वो जरूर होना चाहिए, क्योंकि गेट वाला आपका उसको देख के ही आपको एंट्री करने देगा, ठीक है। कॉलेज में काफी सारे गेट्स हैं, गेट नंबर 1, गेट नंबर 2, गेट नंबर 3, गेट नंबर 4। तो 1 वो है जो भगवान महावीर हॉस्पिटल के साथ है, और नॉर्मली बच्चों की एंट्री वहीं से ही होगी। एक गेट नंबर 3 है जो एपीजे स्कूल कह लो या ये मार्केट के सामने वाला है, वहां से अब बच्चे जो आ रहे हैं कॉलेज में वो उनको अलाउड है कि वो अपनी बाइक्स या स्कूटीज लेके आ सकते हैं, बच्चों की कार हम अंदर नहीं रख सकते हैं, स्पेस की प्रॉब्लम है, तो आपकी स्कूटीज अलाउड हैं, इसलिए हम आपको गेट नंबर 1 से ही परमिशन देंगे। और बच्चों में डिसिप्लिन बनाए रखने के लिए कुछ समय तक हम गेट नंबर 3 से आपको आना अलाउ नहीं करेंगे, ये कल से इमीडिएटली इंप्लीमेंट हो जाएगा। आज आप लोग आ गए हो क्योंकि आपके पेरेंट्स ने भी आना था,
बट कल से आप आएंगे तो आप गेट नंबर 1 से आएंगे। जो स्कूटीज में आ रहे हैं वो अपनी स्कूटी बाइक अंदर ला सकते हैं, लेकिन बाइक एंटर करने पर आपको एक टोकन मिलेगा। उस टोकन को आपने संभाल के रखना है, जाते वक्त आपने वो टोकन उसको वापस कर देना है। सो इट इज नॉट चार्जेबल। लेकिन अगर आपने टोकन गुमा दिया तो 100 रुपया आपके ऊपर चार्ज हो जाएगा और आपकी बाइक तब तक नहीं बाहर जाएगी जब तक आप वो 100 रुपया जमा नहीं कर देंगे। नाउ जहां तक पैसे जमा करने की बात आ रही है, एवरी ट्रांजेक्शन इन दिस कॉलेज इज गोइंग टू बी थ्रू डिजिटल मोड। डिजिटल मोड मतलब आपको कॉलेज के अकाउंट में पैसा जमा करना, ठीक है? आप अपने आप पैसे नहीं कर सकते हो। सो वी हैव अ POS मशीन, आप अपना कार्ड लाओ तो POS मशीन से कर दो या अकाउंट में जमा कर दो। जब हमें रिसीप्ट मिलेगी तब हम आपकी व्हीकल को बाहर जाने देंगे, ठीक है? सो प्लीज गेट इट वेरी केयरफुली कि टोकन आपका गुमना नहीं चाहिए। बहुत सेफ्टी से आपको ये चीजें संभाल के रखनी। नमिता कैन आई हैव द स्लाइड? या लेट मी सी व्हाट ऑल आई हैव रिटन देयर। हाँ, ये वाली है ना? यस। सबसे इम्पॉर्टेंट है कॉलेज के बारे में कुछ भी जानना, दो चीजें हैं। एक है कॉलेज की वेबसाइट को देखते रहना और एक है आप अपने सब्जेक्ट के टीचर, जो आज आपको अभी ओरिएंटेशन प्रोग्राम जैसे ही खत्म होगा आप अपने अपने डिपार्टमेंट्स में जाएंगे, अपनी अपनी लैब्स में या रूम्स में जहाँ पे है वहाँ पे आप जाएंगे, वो आपको सब कुछ बताएंगे उसके बारे में। तो उनके साथ आप अपना एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाएं, जो भी इंफॉर्मेशन होगी व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू किसी को, मतलब एक इंचार्ज बने उसको आई विल बी फॉरवर्डिंग और वो आप लोगों को दे देगा। नाउ हर कोर्स से एक एक एटलीस्ट एक एक बच्चा प्रिंसिपल के साथ डायरेक्ट व्हाट्सएप ग्रुप पे रहेगा, ताकि उस कोर्स का बच्चे की यह जिम्मेवारी होगी कि जो प्रिंसिपल ने मैसेज डाला है वो सब बच्चों को फॉरवर्ड हो जाए। तो आप अपने टीचर्स डिपार्टमेंट के जो आपको मिलेंगे उनको अपना अपडेटेड मोबाइल नंबर, आपका हर टाइम जो मोबाइल नंबर है वो अपडेटेड कॉलेज के पास रहना चाहिए। इसमें तुम्हारा फायदा है, बाद में किसी भी काम के लिए आपके कोई आपने पैसे जमा करने हैं या नेक्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में आपने फीस जमा करनी है वो आपके अपडेटेड मोबाइल नंबर पे ही थ्रू ICICI बैंक के पोर्टल से आएगी। उस टाइम बच्चे रोते हैं कि हमें तो इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। भैया नहीं मिली तो आप फाइन पे करो। फीस का एक टाइम होता है, सफिशिएंट टाइम दिया जाता है, 3 हफ्ते से ज़्यादा दिया जाता है, लेकिन उसके बाद आपका 50 रुपीज़ पर डे का फाइन है और तब भी 1 महीना दिया जाता है। उसके बाद अगर आप नहीं करते हैं तो 2,500 रुपया फ्लैट फी एज अ फाइन चार्ज करा जाता है ओवर एंड अबव द फी अमाउंट। आर यू गेटिंग? सो इफ यू वॉन्ट टू टैक्स योर पेरेंट्स कि डैडी मैं तो फीस पे करना भूल गया या मेरे पास मैसेज ही नहीं आया, तो वो यहाँ बहुत पेरेंट्स बैठे हुए हैं जो अपने बच्चों को समझा देंगे कि नहीं, आपने अपना मोबाइल नंबर शायद अपडेटेड नहीं दिया होगा। तो आपको अपना मोबाइल नंबर कॉलेज के टीचर को भी देना है, आपको प्रिंसिपल के पास भी भेजना है और आपको ऊपर ये एडमिन डिपार्टमेंट में 3 हमारे वो हैं स्टाफ मेंबर्स, कमल, अमित एंड निधि, इफ यू आर हेयर प्लीज कम ऑन द स्टेज। कमल, राजकुमार जी नहीं है कमल यहाँ पे? ओके, देर आर 3 पीपल, कमल, मिस्टर कमल गुलाटी, मिस निधि सीकरी एंड मिस्टर अमित। ये तीनों लोगों को कुछ कुछ कोर्स बांटे गए हैं, जैसे कमल के पास बीकॉम ऑनर्स है तो बीकॉम ऑनर्स के सारे काम जो हैं वो कमल देखेगा, निधि कंप्यूटर साइंस ऑनर्स को देखती हैं, अमित फिजिक्स ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स BMS ऐसे कोर्सेज को देखते हैं। तो आप उनके पास भी आपकी एप्लीकेशन का रिकॉर्ड जाना चाहिए। यू हैव टू सी कॉलेज वेबसाइट, कॉलेज वेबसाइट से पहले आपको इन्फॉर्मेशन आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगी जो प्रिंसिपल की तरफ से आ रही है, लेकिन जो आपके टीचर्स आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो व्हाट्सएप से देंगे या ईमेल से देंगे। तो आपको ईमेल भी जो मिलेगी वो कॉलेज की मिलेगी। अभी कुछ दिन हम आपको मैक्सिमम 1 वीक आपके ID कार्ड्स सॉरी रोल नंबर्स आपके जनरेट हो जाएंगे। जब रोल नंबर्स जनरेट हो जाएंगे तो कॉलेज की तरफ से आपको ईमेल आईडी मिलेगी। आप वो 3 साल 4 साल आप NEP में आए हैं तो 4 साल हमारे साथ रहेंगे, आप उसी ईमेल आईडी से हमारे साथ इंटरैक्ट करेंगे।
टीचर्स के साथ भी अपने सब्जेक्ट के और प्रिंसिपल के साथ भी. तो प्रिंसिपल के पास अगर आप कोई रिक्वेस्ट भेज रहे हो, जब तक उस ईमेल आईडी से नहीं आएगी, वी आर नॉट गोइंग टू टेक एनी एक्शन ऑन योर रिक्वेस्ट इन द ईमेल आईडी. अभी तक जितना समझाया है पेरेंट्स को तो आ गया होगा, बच्चों को आया है या कुछ चाहते हो मैं रिपीट करूं? आ गया? यस मैम. गुड. सो अगर आप यहां पे देखें जो स्लाइड में हमने सोचा हुआ था, कुछ कुछ आपको बताएंगे, दीज आर ओनली ओवरव्यू. बाकी सारी आपकी कोर्स की जो बातें हैं वो आपके डिपार्टमेंट में जब आप जाओगे इस इवेंट के बाद वहां पे आपको मिलेगी. सो द फर्स्ट वाज कॉलेज वेबसाइट, आपने डेली बेसिस पे देखनी है, अपडेटेड मोबाइल नंबर.